ट्रिप्रोलिडीन हाइड्रोक्लोराइड और कोडीन फॉस्फेट कफ सिरप के संयोजन का उपयोग एलर्जी या सामान्य सर्दी के कारण होने वाली खांसी, छींकने, खुजली या बहती नाक से राहत पाने के लिए किया जाता है। ट्रिप्रोलिडाइन एक शक्तिशाली, प्रतिस्पर्धी हिस्टामाइन H1 रिसेप्टर विरोधी है जिसमें एंटीमस्क्यूरेनिक क्रिया होती है। कोडीन और अन्य केंद्रीय रूप से कार्य करने वाली खांसी दबाने वाली दवाएं मस्तिष्क में खांसी केंद्र पर सीधे कार्य करती हैं और खांसी का कारण बनने वाली मांसपेशियों में तंत्रिका आवेगों के निर्वहन को कम करती हैं। बिना डॉक्टर परामर्श के दवा न लें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए अभी हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।